हेलो माय यूट्यूब फैमिली, इंस्टाग्राम फैमिली, वेलकम टू बैक एनजीओ टू वर्कशॉप। अभी हमारे पास में ये टाटा अल्ट्रोज गाड़ी है। ये गाड़ी का इंजन डैमेज हो चुका है। कस्टमर ने हमें रात को मैक्सिमम 2 बजे ऑनलाइन कॉल किया था हमें एनजीओ टू वर्कशॉप पे, और गाड़ी कुछ दिल्ली मुंबई हाईवे पे पेट्रोल पंप के आजू बाजू में गाड़ी ब्रेकडाउन हो गई थी। हम लोग गए वहाँ पे रात को 2-2:30 बजे पहुँचे वहाँ, और गाड़ी को देखा कंडीशन। गाड़ी चालू हो रही थी लेकिन इंजन में बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, इसमें पिस्टन डैमेज हो चुका था। अभी फाइनली हम गाड़ी हमारे वर्कशॉप में लेके आए हैं। अभी इस गाड़ी का इंजन ओपन करेंगे और आपको पूरा दिखाएंगे गाड़ी में क्या क्या प्रॉब्लम है। तो बने रहिए हमारी वीडियो के साथ एनजीओ वर्कशॉप वडोदरा। आइए मैं आपको दिखाता हूँ। इस गाड़ी का इंजन डैमेज हो चुका है और अभी हम फाइनली इस गाड़ी का इंजन ओपन करने जा रहे हैं। इंजन ओपन करने के बाद में आपको 1 बाय 1 दिखाएंगे क्या क्या प्रॉब्लम है गाड़ी के अंदर। तो बने रहिए, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। थैंक यू। दोस्तों अभी हमने इसमें हेड खोला हुआ है। अब हम हेड को कंफर्म कर रहे हैं। ये गाड़ी के अंदर हीट तो नहीं हुई है, लेकिन एक पिस्टन डैमेज हो गया था जिसकी वजह से अभी हमने कंफर्म करने के लिए यहाँ पे पेट्रोल डाला हुआ है, और अभी यहाँ पे हम आग लगाएंगे। जो अगर बाल हल्का भी बेंड हुआ रहेगा तो यहाँ पे ऊपर आग लग जाएगी। माचिस अंदर डली हुई बिल्कुल, उधर पेट्रोल अंदर डायरेक्ट अंदर। ओके, तो अभी हमारा ये बाल सील में डैमेज है। अभी हम फाइनली इसको रिपेयर करेंगे। कपड़ा बाल जो है कहीं ना कहीं डैमेज हो गया है, तो अभी फाइनली इस हेड को हम रिपेयरिंग में भेज रहे हैं। तो ऐसे भी प्रैक्टिकल कर सकते हैं। अगर यहाँ से हल्का आग लगाने से आग नहीं लगना चाहिए, मतलब वहाँ से पेट्रोल लीकेज हो रहा है और आग पकड़ लिया, तो अभी फाइनली इस हेड को रिपेयरिंग में भेज रहे हैं। ये इसका इंजन है, तो डैमेज हो चुका है।
हेलो दोस्तों, ये टाटा अल्ट्रोज गाड़ी जो पेट्रोल वर्जन है, सीएनजी है, वो गाड़ी का इंजन एकदम रेडी हो चुका है। इंजन अभी हमने बना के गाड़ी चालू करके टेस्ट ड्राइव भी ले लिया है और गाड़ी का इंजन आपको ऐसा लगेगा कि अभी हाल जस्ट शोरूम से लेकर आए गाड़ी, इस कंडीशन में उसका इंजन है और इंजन का परफॉर्मेंस भी बहुत बढ़िया है। तो अभी हाल में ये इंजन चालू है, टेस्ट ड्राइव लिया है, बहुत ही बढ़िया स्मूथ चल रही है गाड़ी। अभी हम फाइनली इसका छोटा मोटा वायरिंग चेकअप कर रहे हैं। बाकी इंजन वाइज एकदम रेडी हो चुकी है गाड़ी और एकदम मक्खन जैसा इंजन हो गया है। ओके।